हेलो फ्रेंड्स, दिस इज प्रणय फ्रॉम इको हियरिंग सॉल्यूशंस अगेन। मैं आज आपको टिनाइटिस के बारे में बताऊंगा। टिनाइटिस लाखों करोड़ों को होता है बेसिकली। टिनाइटिस मीन्स हमारे कान में रिंगिंग होती है, बट अब किसी को घबराने की जरूरत नहीं है। टिनाइटिस का इलाज भले ही परमानेंट इलाज ना हो, लेकिन हियरिंग एड के थ्रू टिनाइटिस को अच्छे से मास्क किया जा सकता है। टिनाइटिस के लिए हमारे पास हियरिंग एड्स के विकल्प है, जिसको हम लगा के उनको टिनाइटिस से रिलीफ मिल सकता है।